हेलो एवरीवन। आज मैं एक और टॉपिक के साथ आई हूँ जिसका नाम है टेक्निक्स ऑफ फिजिकल एग्जामिनेशन। कि मतलब कौन कौन सी ऐसी टेक्निक्स है जिसको फॉलो करके हम किसी भी पेशेंट का फिजिकल एग्जामिनेशन कर सकते हैं। मेनली क्या इसमें जो है 4 टेक्निक्स होती है: इंस्पेक्शन, पाल्पेशन, परकशन एंड अस्कल्टेशन। तो जब भी हमें किसी भी पेशेंट का फिजिकल एग्जामिनेशन करना होता है तो हम इन 4 स्टेप्स को फॉलो करते हैं। सबसे पहले हम पेशेंट को इंस्पेक्ट करते हैं, देन पाल्पेशन मेथड फॉलो करते हैं, देन परकशन, देन अस्कल्टेशन। लेकिन यही जो सेम इसका भी एक एक्सेप्शन है कि जब हम एब्डोमेन का हम जब फिजिकल एग्जामिनेशन करते हैं तो सबसे पहले हम उस पर इंस्पेक्शन करते हैं, देन अस्कल्टेशन, देन परकशन, देन पाल्पेशन। और इसका भी एक रीजन है जो हम आपको बताएंगे कि हम ऐसा क्यों करते हैं। तो हम इसके लिए भी एक ट्रिक है, आप ऐसे ट्रिक कर सकते हैं आई एम पर्पल करके, कि आई से हो गया इंस्पेक्शन, एम से आप ए से ऐसे स्टार्टिंग डिनोट, ए से डिनोट होता है अस्कल्टेशन, और पर्पल का PER, जैसे PER होगा ना, पर्पल से परकशन, एंड देन पाल्पेशन, एट लास्ट पाल्पेशन। बट जो नॉर्मली हम बाकी अदर जो सिस्टम के हिसाब से हम इंस्पेक्शन, पाल्पेशन, परकशन और अस्कल्टेशन मेथड जो है फॉलो करेंगे। तो सबसे पहले जानते हैं ये बेसिक चीजें कि मतलब इंस्पेक्शन क्या होता है। उसमें नॉर्मली हम इसमें थोड़ा थोड़ा जानेंगे सबके बारे में कि इंस्पेक्शन क्या होता है और कैसे इसे देखा जाता है, फिर पाल्पेशन क्या होता है, फिर परकशन क्या होता है, फिर अस्कल्टेशन क्या होता है। ओके, सो सबसे पहले आता है इंस्पेक्शन मीन्स द विजुअल एग्जामिनेशन ऑफ द पेशेंट। कि मतलब हम देख के पेशेंट को एग्जामिन करना, इंस्पेक्ट करना। जैसे आप एक नॉर्मल सा वर्ड है, इंस्पेक्शन मीन्स किसी को इंस्पेक्ट करना, कि मतलब ऐसे विजुअली देखना, एग्जामिन करना कि कहीं उसके हाथ में कोई किस तरह के ब्रूशेस या फिर कोई चोट वगैरह या फिर कुछ भी ऐसे मतलब मार्क्स वगैरह को ऐसे देखना और आइडेंटिफाई करना। सो इसमें आता है कि नर्स यूजुअली इस ऑब्जर्वेशन स्किल्स को क्यों यूज करती है? टू डिफ्रेंशिएट नॉर्मल फ्रॉम एबनॉर्मल फाइंडिंग्स। कि जब भी हमें कोई एबनॉर्मल फाइंडिंग्स फाइंड आउट करनी होती है, जैसे कि कोई भी किसी भी तरीका, जैसे ऑलरेडी मैंने अभी आपको बताया कि कोई भी मतलब ब्रूशेस या फिर किसी भी तरह के मार्क्स वगैरह जो मतलब जो नॉर्मली नहीं देखे जाते हैं। ओके, देन इसका भी एक मेथड है कि इसमें भी इंस्पेक्शन हम लुक, लिसन और स्मेल। इसमें लुक से क्या आइडेंटिफाई होता है? लुक से मतलब पेशेंट को पूरी तरह से देखना है। इसमें मतलब केयरफुल एंड कीन ऑब्जर्वेशन ऑफ क्लाइंट जनरल अपीयरेंस। इसमें हम पेशेंट को केयरफुली और पूरे ध्यान से हम उसको ऑब्जर्व करेंगे, उसकी जनरल अपीयरेंस को, कि हाँ कि कहीं मतलब जैसे कोई बोन जो है उसकी नॉर्मली जैसे बोन की जो शेप होती है उससे डिफॉर्म हो गया, कुछ और तो नहीं है ऐसे। मतलब जो इंस्पेक्ट करके अभी हम मतलब उसमें पेशेंट को किस तरीके से ऐसे पालपेट करके, या परकशन मीन्स ऐसे टैपिंग मेथड या फिर अलग कोई मेथड यूज नहीं कर रहे, अभी सिर्फ हम इंस्पेक्ट कर रहे हैं, देख के हमें जो पता लग सके वो कर रहे हैं हम। तो लुक, लिसन, स्मेल में सबसे पहले आता है लुक। इट इन्वॉल्व्स केयरफुल एंड कीन ऑब्जर्वेशन ऑफ क्लाइंट जनरल अपीयरेंस, बॉडी साइज, शेप, गेट, पोस्चर, सिमेट्री की कैसी है, क्या है। ओके, देन आता है बिगिंस एज सून एज नर्स इंटरेक्ट्स विथ पेशेंट। कि ये सब चीजें जैसी नर्स जो क्लाइंट के साथ इंटरेक्ट करेगी तो उसी टाइम पे नर्स को इन सब चीजों का ध्यान देना है कि सबसे पहले वो पेशेंट के फिजिकली देखे, कि फिजिकली कोई उसे फिजिकली हम एग्जामिन करें और देखें कि कोई एबनॉर्मेलिटीज है तो नहीं। देन उसके बाद आता है कि वॉचिंग नॉन वर्बल एक्सप्रेशन ऑफ पेशेंट रिलेटेड टू सिम्टम्स। नॉन वर्बल एक्सप्रेशन लाइक कि जैसे जो वर्बली नहीं होता, जो पेशेंट खुद से बोल नहीं रहा लेकिन उसके फेस में दिख रहा है। नॉन वर्बल एक्सप्रेशन लाइक जैसे पेशेंट को पेन होता है तो क्या करता है, अपने दोनों हैंड्स को अपने एब्डोमेन में रखता है। अगर उसको एब्डोमेन में पेन हो रहा है तो एब्डोमेन में अपने हैंड्स को रखेगा, या फिर जिस एरिया में पेन हो रहा है उस एरिया में रखेगा, और उसके एक्सप्रेशन अलग बन जाते हैं। उसके आईब्रोज में जो बहुत आईब्रोज के एक्सप्रेशन में हमें चेंजेस देखने को मिलते हैं, कि मतलब वो आईब्रोज को एक साथ ले आता है ऐसे थोड़ा मतलब कि टेंस टाइप का। तो ये इस तरीके से हम पेशेंट के नॉन वर्बल एक्सप्रेशन को समझ सकते हैं। और फिर देन उसके बाद कंपेयर बॉडी एरिया टू अदर साइड्स ऑफ बॉडी। की मतलब किसी पर्टिकुलर एरिया को दूसरे साइड से कंपेयर करना। जैसे लाइक कि नॉर्मली अगर पेशेंट का फेयर है या फिर कलर मतलब फेयर है या फिर व्हीट कलर है, कैसा भी है, तो उसकी ओवरऑल बॉडी भी वैसी होनी चाहिए, नॉर्मली ऐसा देखा जाता है। लेकिन अगर ये है कि
एक एक जगह तो फेयर कलर है या फिर व्हीट कलर है या फिर कोई अदर कलर है, और दूसरी साइड उसमें वाइट पैचेस है दूसरे हैंड में, तो वो भी एक एबनॉर्मेलिटीज में आएगी। तो हमें भी वो सब भी चेक करना है कि इसका रीजन क्या हो सकता है, वो सब फाइंड आउट करना है। तो इंस्पेक्शन में हम ये सब देख लेते हैं कि वाइट पैचेस या फिर कोई भी स्पॉट्स वगैरह। और ऑब्जर्व में हमने और क्या ऑब्जर्व कर सकते हैं, कलर भी होगी, कलर की बात हो गई, टेक्सचर हो गया, मोबिलिटी हो गई, सिमेट्री हो गई, स्टेट ऑफ कॉन्शियसनेस कि पेशेंट कॉन्शियस है कि नहीं है, कि मतलब पेशेंट को पता है कि वो कहाँ पे है अभी, प्रेजेंट कहाँ पे, अगर वो हॉस्पिटल में है तो उसे पता है कि वो हॉस्पिटल में है और उसका ये मतलब किस रीजन से उसे फ्रैक्चर हुआ है, इसलिए वो हॉस्पिटल में अभी एडमिट हो रखा है। या फिर सेमी कॉन्शियस होता है कि पेशेंट को मतलब थोड़ा थोड़ा धुंधला धुंधला आसपास का दिखाई देता है लेकिन ढंग से मतलब वो कॉन्शियस नहीं रहता है। अब फिर आ गया पर्सनल ग्रूमिंग की पेशेंट की हाइजीन वगैरह कैसी है, एक्सप्रेशन एंड बॉडी बिल्ड की पेशेंट ज़्यादा माल नरिश तो नहीं है या फिर ओवर वेट तो नहीं है। तो ये सब चीज़ें भी हमें इसके अंदर देखनी होती है। While assessing the patient, recognize the nature and source of body odors by olfaction। कि हमें देखना है कि पेशेंट को जैसे कि पेशेंट पेशेंट की बॉडी से कोई स्मेल वगैरह तो नहीं आती, क्योंकि बहुत ऐसा भी होता है कि पेशेंट काफ़ी टाइम से उसने बात नहीं लिया होता है या फिर ऐसा होता है कि बेड रिडर है तो वो नहीं ले सकता है, तो जिस वजह से उसकी बॉडी जो है बॉडी से बैड ऑर्डर वगैरह आना शुरू होता है, तो जो इस पेशेंट के लिए हार्मफुल भी है, क्योंकि इससे बहुत सारे वो मतलब माइक्रोब्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा है, जिससे उसे अगर प्रोलॉन्ग टाइम तक ऐसा रहा तो वो बहुत सारे हेल्थ इश्यूज हो सकते हैं उसे, कि जैसे लाइक बेड सोर्स इन्हीं रीजन से होता है कि अगर पेशेंट प्रोलॉन्ग टाइम तक बेड में है तो उसकी बोनी प्रोमिनेंस जो है वो उन पर प्रेशर आना शुरू हो जाता है, जिस वजह से वहां पे एक सोर डेवलप हो जाता है और धीरे धीरे वो सोर बढ़ के बहुत मतलब सीवियर कंडीशन तक भी हो सकता है ऐसे। तो इंस्पेक्शन में हमने देख लिया था, इंस्पेक्शन के अंडर मेनली आप ये 3 याद रखना कि एक तो ये है कि विजुअल एग्जामिनेशन ऑफ पेशेंट, और दूसरा लुक लिसन स्मेल कि लुक पेशेंट को देख के जो हमने विजुअलाइज किया उसके सुन के मतलब उसमें लिसन सुन के मतलब उसके नॉर्मल एक्सप्रेशन भी देखे हमने, बाकी पेशेंट ने भी जो हमें कुछ बताया, ऐसे इंटरेक्ट करा हमने जब पेशेंट के साथ तो क्या पता चला हमें। और देन स्मेल कि हाँ पेशेंट की मतलब बॉडी ऑर्डर देखना कि स्मेल तो नहीं आ रही किस तरीके से। देन पाल्पेशन मेथड ये आता है सेकेंड होगा पाल्पेशन, अभी तक हमने इंस्पेक्शन पढ़ा। देन पाल्पेशन क्या आता है, इट इज द यूज ऑफ टच टू गैदर इंफॉर्मेशन, टच का यूज करके मतलब जिससे हम पाल्पेशन में हम क्या पाल्पेट करते हैं, उसकी आर्टरीज लाइक हमने रेडियल आर्टरी पाल्पेट करी या फिर अल्नर आर्टरी या फिर मतलब ऐसे पाल्पेशन ऐसे हम जो है इसमें सिर्फ आर्टरीज की बात नहीं होती है, यहाँ पे मेरा सिर्फ ब्लड वेसल्स की बात नहीं हो रही कि हम पे आर्टरीज हमें पाल्पेट करें, इसमें हम ऑर्गन्स भी चेक करते हैं कि जैसे अगर हमें चेक करना है कि पेशेंट को जैसे बोल रखा है कि हो सकता है कि इसे हिपैटोमेगैली है कि मतलब लिवर एनलार्ज हो गया होगा किसी कंडीशन से, या फिर स्प्लीनोमेगैली है कि उसका स्प्लीन एनलार्ज हो गया है, तो हम उस टाइम पे हम पाल्पेट करते हैं पेशेंट के उन ऑर्गन को, मतलब हम बहुत डीप एकदम मतलब अंदर तक हम इतना डीप पाल्पेशन करते हैं कि हम ऑर्गन्स को टच करने की, बाहर एक्सटर्नली हम ऑर्गन्स को टच करने की कोशिश करते हैं कि अगर कोई ऑर्गन एनलार्ज होगा तो वो हमें जो है फील हो जाएगा। ये आपको धीरे धीरे प्रैक्टिस करके ये सब पता चल जाता है कि अगर लीवर एनलार्ज है तो कैसे उसको एग्जामिन करना है, तो ये सब प्रैक्टिस के थ्रू धीरे धीरे आ जाता है। जैसे जैसे आप मतलब ज़्यादा से ज़्यादा पेशेंट में प्रैक्टिस करोगे, कि जिसका मेनली उन पेशेंट में आपको प्रैक्टिस करना चाहिए जिसमें हिपैटोमेगैली इन रियलिटी है, कि जिस पे नहीं है उस पर तो आपको फील ही नहीं होगा ऐसे, और जिस पे है अगर आप उस पर देखोगे प्रेस पाल्पेट करोगे डीप पाल्पेट करोगे तो आपको फील होगा और धीरे धीरे पता लगता रहेगा कि कैसे मतलब कैसे पता चलता है कि लीवर का एनलार्जमेंट है तो कौन सा कहाँ पे हमें वो एनलार्जमेंट फील होगा। देन इसमें आता है कि हम पाल्मर सरफेस ऑफ हैंड एंड फिंगर पैड इज यूज फॉर पाल्पेशन बिकॉज इट इज मोर सेंसिटिव देन फिंगर टिप्स, कि हम हमेशा जो है अपने हैंड का पाल्मर सरफेस जो है लेते हैं और फिंगर पैड लेते हैं, हम फिंगर टिप्स नहीं लेते हैं, फिंगर पैड लेते हैं। इसलिए हम क्यों लेते हैं, क्योंकि पाल्मर सरफेस ऑफ हैंड एंड फिंगर टिप्स जो है बिकॉज हम इससे इजीली जो है आर्टरीज वगैरह
आर्टरी या फिर जो भी हम ऑर्गन्स वगैरह अगर हम फील कर रहे हैं, तो पाल्पेट कर रहे हैं, तो हम इजीली पाल्पेट कर सकते हैं, हमें फील हो जाती है वो। और हमें हमेशा जो बॉडी टेम्परेचर को है उससे जो है डॉर्सल सरफेस ऑफ हैंड से असेस करना चाहिए। देन उसके बाद आते हैं पाल्पेशन के 2 टाइप्स होते हैं मेनली, लाइट पाल्पेशन, डीप पाल्पेशन। लाइट पाल्पेशन में क्या होता है कि हम जेंटल पाल्पेशन भी कहते हैं, क्योंकि हम इस पर डीप प्रेस नहीं करते हैं। किसी भी आर्टरीज को फील करना हो या फिर मेनली आर्टरीज के लिए होता है कि मतलब पल्स को देखना हो या फिर स्किन वगैरह को या टेंडरनेस को देखना हो, तो हम इस पे जो है जेंटल पाल्पेशन करते हैं। तो इसलिए जो है इसमें हम सबसे पहले बात आती है इसमें कि प्रेस कितना करेंगे। सो मेनली जो लाइट पाल्पेशन होता है उसमें हम 1 सेंटीमीटर तक प्रेस करते हैं, और ये काफी होता है। अगर आपको किसी आर्टिस्ट वगैरह को या फिर फील करना है, किसी पल्स को फील करना है, तो इतना काफी होता है, क्योंकि हमें इन्हें ज्यादा भी प्रेस नहीं करना चाहिए, क्योंकि इनसे क्या है, ब्लड वेसल से हमारा जो ब्लड पूरी बॉडी तक फ्लो कर रहा है, तो हमें इसे ऑब्स्ट्रक्ट नहीं करना है ना, हमें तो बस जस्ट फील करना है और देखना है कि कैसे इनकी मतलब बाउंडिंग की फास्ट पल्स तेज चल रही है, धीरे चल रही है। वो इतना 1 सेंटीमीटर तक अगर हम प्रेस करेंगे तो फील हो जाती है। 1 सेंटीमीटर कह लो या फिर ½ इंच। ओके, फॉर असेसिंग स्किन, पल्स पाल्पेशन एंड टेंडरनेस। ठीक है, देन आता है डीप पाल्पेशन। डीप पाल्पेशन में हम कितना प्रेस करते हैं, नाम से ही है डीप पाल्पेशन, मतलब डीपली करेंगे। लाइट में तो हम सुपरफिशियली ऊपर ऊपर कर रहे थे कि 1 सेंटीमीटर, डीप में थोड़ा अंदर की तरफ जाएंगे। इसमें होता है 2 इंच कह लो या फिर 4 सेंटीमीटर तक हम प्रेस करते हैं। तो डीप पाल्पेशन कहाँ यूज होता है, टू डिटरमाइन ऑर्गन साइज एंड टू एग्जामिन द कंडीशन ऑफ द ऑर्गन। जैसे मैंने ऑलरेडी बताया आपको कि हिपैटोमेगैली या स्प्लीनोमेगैली, इनको हमें इनके ऑर्गन जैसे हिपैटोमेगैली क्या होता है, लीवर एनलार्जमेंट। तो लीवर एक ऑर्गन है, अगर हम इसके नॉर्मल साइज, तो नॉर्मली हमें ऐसे मतलब फील तो हमें बहुत प्रैक्टिस ही होगी तब जाके, वैसे नॉर्मली तो फील नहीं होता है। लेकिन अगर किसी पर्सन को इन एक्चुअल हिपैटोमेगैली है, तब आप उसका डीप पाल्पेशन कर रहे हैं प्रॉपर और सही मेथड से, कि मतलब कैसे इसके भी एक अलग से टेक्निक होती है कि कैसे आपको ऑर्गन को एग्जामिन करना है, ऑर्गन को पाल्पेट करना है, कैसे आपको फील होगा ऑर्गन की कहाँ पे है, और अगर एनलार्ज है तो कैसे पता चलेगा। तो ये सब भी होता है। देन इससे हम, तो डीप पाल्पेशन का मेन काम क्या है, मेनली हम क्यों करते हैं डीप पाल्पेशन, ऑर्गन के साइज और उसके कंडीशन को एग्जामिन करने के लिए। इट कैन बी डन बाय यूजिंग 1 हैंड, इसे हम एक हाथ से भी कर सकते हैं या फिर हम इसे दोनों हाथों से भी पाल्पेट कर सकते हैं। देन इस पे आता है स्पेशल कंसिडरेशन। सो बिफोर स्टार्टिंग पाल्पेशन एक्सप्लेन द प्रोसीजर टू द पेशेंट। तो पाल्पेशन का मेथड स्टार्ट करने से पहले, क्योंकि पाल्पेशन क्या है, किसी पेशेंट को हम टच कर रहे हैं, तो पहले हमें उससे परमिशन लेनी है, उसे एक्सप्लेन करना है कि हाँ, हम आपको आपके वीन्स या फिर आर्टरीज या फिर ऑर्गन्स को हम पाल्पेट कर रहे हैं, पाल्पेट करके एग्जामिन कर रहे हैं आपका। तो पहले उसे प्रोसीजर पूरी तरह से एक्सप्लेन करना है। देन उसके बाद हैंड शुड बी वार्म विथ शॉर्ट नेल्स, कि हैंड को मतलब ऐसा होता है ना, ठंडी में हाथ ठंडे रहते हैं, तो हम एकदम से किसी की बॉडी को टच करेंगे तो उसे भी ठंडा फील होगा। तो इसके लिए सबसे पहले हमें अपने हाथ को वार्म रखना है। कैसे कर सकते हैं, हम अपने हैंड जो है पहले 1-2 मिनट के लिए हमने ऐसे मतलब कुछ सेकंड्स के लिए 1 मिनट के लिए हमने ऐसे हैंड को रब कर दिया, जिससे हमारे हाथ में थोड़े गर्म हो जाएंगे। और नील्स जो हमारे हमेशा शॉर्ट होने चाहिए, कि जब हम पाल्पेट करते हैं, जैसे डीप पाल्पेशन करते हैं, तो एकदम से हम अंदर प्रेस कर रहे हैं, तो हमारे नेल्स भी पेशेंट को लग सकते हैं, या फिर ये हमारे अपने उसके लिए भी हो सकता है कि लाइक अगर हमारे नेल्स बड़े होंगे तो उससे कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है या फिर कोई किसी भी तरह की डस्ट वगैरह हमारे नेल्स के अंदर चली जाएगी, और ये हमारे लिए ही हार्मफुल है। कि हाँ, कि बाद में अगर हम मतलब उन्हीं हाथों से काम करें या फिर खाना खाएं तो एंड ऑल। सो इन सब चीज़ों का ध्यान रखना है हमें। और फॉर टेंडर पाल्पेशन शुड बी डन एट लास्ट, कि मतलब अगर किसी पेनफुल एरिया टेंडरनेस, जैसे हम टेंडरनेस चेक करते हैं, टेंडरनेस मीन्स कि जो पार्ट किसी पार्ट में लगी हुई है, अफेक्ट हुआ है कोई पार्ट, कोई एरिया अफेक्ट हुआ है, अगर वहां हम प्रेस करेंगे तो वहां पे दर्द होगा, तो इसको कहते हैं टेंडरनेस। तो इसलिए हमें पाल्पेशन उस एरिया में हमेशा
लास्ट में करनी है, जहां जिस पार्ट में मतलब जो अफेक्टेड पार्ट है। ठीक है, तो इन सब चीज़ों का हमें छोटी छोटी बातें हैं जिनका हमें ध्यान देना है। देन उसके बाद परकशन, थर्ड है परकशन। अभी तक हमने इंस्पेक्शन पढ़ चुका है कि इंस्पेक्ट करना बॉडी को, लुक लिसन स्मेल से। देन उसके बाद पाल्पेशन पढ़ा। पाल्पेशन मीन्स टच, थ्रू टच जो हम एग्जामिन कर पाल्पेट करते हैं पेशेंट को। इसमें भी 2 टाइप आते हैं, लाइट पाल्पेशन और डीप पाल्पेशन। अब आ गया थर्ड, परकशन। परकशन में क्या होता है, इट इन्वॉल्व्स द टैपिंग ऑफ स्किन with the fingertip in order to produce palpable vibration and characteristic sound। कि हम स्किन में टैप करते हैं। पाल्पेशन में तो हम प्रेस कर रहे हैं, लेकिन परकशन में हम टैपिंग मेथड फॉलो करते हैं कि जैसे कोई स्किन सरफेस है उसमें हम ऐसे पाल्पेशन भी 2 तरीके से होता है, एक डायरेक्टली होता है, एक इनडायरेक्टली होता है कि हमने डायरेक्टली पेशेंट के स्किन पे टैप किया है। मतलब इसमें जो है जनरली मिडल फिंगर जो होती है वो यूज होती है इसमें टैपिंग मेथड के लिए। इसमें क्या होता है कि अगर डायरेक्टली है तो डायरेक्टली हम मिडल फिंगर यूज करेंगे और उसमें टैप करेंगे, उससे पेशेंट में 2 to 3 टाइम जो है टैप करेंगे और उन साउंड को सुनेंगे कि वो साउंड कैसी साउंड प्रोड्यूस हो रही है। तो उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं उसके बारे में। तो इसमें क्या होता है, टैपिंग ऑफ स्किन विथ फिंगर टिप इन ऑर्डर टू प्रोड्यूस पाल्पेबल वाइब्रेशन। हमें जो कुछ वाइब्रेशन आएगी, कुछ कैरेक्टरिस्टिक साउंड्स आएगी कि हाँ, तो उससे हम पता लगा लेंगे कि यहाँ पे ये टिश्यू फ्लूइड फिल्ड एरिया है या फिर सॉलिड एरिया है या फिर कैसा है, या फिर यहाँ पे एयर फिल हो रखी है। सो दिस वाइब्रेशन ट्रेवल थ्रू बॉडी टिश्यूज ऑफ द character of resulting sound reflects the density of underlying tissue to detect area या fluid in body spaces। तो ये वाइब्रेशन जो है हमने जैसे हमने टैप किया तो उसमें वाइब्रेशन प्रोड्यूस होती है। तो ये वाइब्रेशन बॉडी टिश्यूज जो भी बॉडीज के टिश्यू हैं उनसे ट्रैवल होके हमें जो है एक साउंड्स जो है कैरेक्टरिस्टिक साउंड जो प्रोड्यूस होगी, रिफ्लेक्ट्स द डेंसिटी ऑफ अंडरलाइंग टिश्यू। डेंसिटी का पता चलेगा कि अगर जैसे हमें पता चलता है ना कि पानी की आवाज अलग होती है और कोई सॉलिड सरफेस की आवाज अलग होती है। जैसे आप अगर एक पानी के ग्लास में ऐसे आपने टैप किया तो उसमें एक अलग साउंड प्रोड्यूस होगी, एक वाइब्रेशन आएगी, उससे एक अलग साउंड प्रोड्यूस होगी। देन आप किसी सॉलिड मेटल पे अगर टैप करेंगे तो उसकी एक कैरेक्टरिस्टिक साउंड होगी, उसकी एक अलग साउंड होगी। सो वैसी केस होता है हमारे फ्लूइड वगैरह में कि हमारा बॉडी में जैसे जिस तरीके का फ्लूइड है, मतलब फ्लूइड फिल्ड है, फिर सॉलिड एरिया लाइक मसल्स वगैरह होते हैं, तो उन पे अगर टैप करेंगे तो अलग साउंड आती है। ये सब भी प्रैक्टिस के थ्रू आपको डिफरेंशिएट करना आता है कि फ्लूइड फिल्ड साउंड कैसी होती है, सॉलिड साउंड ऐसे मतलब सॉलिड एरिया पे टैप करेंगे तो कैसी साउंड आएगी, अगर एयर फिल्ड है तो कैसी साउंड आएगी। देन उसके बाद जनरली तो मिडल, इसमें जो अगर जनरली मिडिल फिंगर ऑफ नॉन डोमिनेंट हैंड लिया जाता है, उसकी मिडिल फिंगर को हम स्किन के सरफेस पे रखते हैं। मतलब हमने अपना पाम जो है पेशेंट के जैसे जिस सरफेस पे हमें परकशन मेथड फॉलो करना है वहां पे पाम रखा। पाम में भी हम मेनली किससे देखेंगे, जो मिडिल फिंगर है नॉन डोमिनेंट हैंड की। देन टू बी परकस्ड एंड द मिडिल फिंगर ऑफ डोमिनेंट हैंड, एक हम नॉन डोमिनेंट हैंड लेंगे अपना और एक डोमिनेंट हैंड लेंगे। उसके बाद हम जैसे पेशेंट की जो ये ये स्किन है उसकी, तो यहाँ पे हमने रखा, अपना हाथ रखा और उसके बाद हम क्या करेंगे कि जो डोमिनेंट हैंड है उसकी मिडिल फिंगर से नॉन डोमिनेंट हैंड की मिडिल फिंगर पे ऐसे टैप करेंगे। ऐसे टैप करा है तो एक अलग जो है साउंड प्रोड्यूस होगी कैरेक्टरिस्टिक, और वही हमें फाइंड आउट करनी है। तो ये होता है परकशन मेथड। इसके भी 2 होते हैं, डायरेक्ट इनडायरेक्ट देन ऑल। उसके बाद अब हम पढ़ते हैं कि जैसे जो फ्लूइड फिल्ड एरिया होता है लाइक लीवर हो गया, गॉल ब्लैडर हो गया, फ्लूइड फिल्ड एरिया है ना, तो इसमें कैसे जब हम यहाँ पे टैप करेंगे तो हमें एक डल साउंड प्रोड्यूस होगी। ये डायरेक्टली परकशन हम कभी भी मतलब क्लोथ्स के ऊपर नहीं करना है, हमें डायरेक्ट उसकी मतलब पेशेंट की स्किन के ऊपर करना है टैप। जैसे उसके लीवर, गॉल ब्लैडर, अभी आपने ये भी पढ़ा होगा कि 9 रीजन्स होते हैं बॉडी के, तो उस हिसाब से पता चलता है कि जैसे हाइपोकॉन्ड्रिक रीजन में राइट और लेफ्ट हाइपोकॉन्ड्रिक रीजन होते हैं कि वहां पे कौन कौन से ऑर्गन्स प्लेस्ड होते हैं। तो ये तो उसी के अकॉर्डिंग हम देखेंगे कि अगर जैसे लीवर वाले एरिया में हमने टैप किया तो वहां पे क्या है मेनली
डल साउंड हमें सुनाई देती है क्योंकि वो एक फ्लूइड फिल्ड एरिया, लीवर्स के अंदर फ्लूइड भरे हुए हैं, गॉल ब्लैडर में भी फ्लूइड है। देन अगर हम किसी मसल्स के ऊपर टैप करेंगे, कोई मसल वाले सॉलिड एरिया लाइक मसल के ऊपर टैप करेंगे तो फ्लैट साउंड सुनाई देती है हमें। देन थर्ड वन आता है, मेनली ये 4 तरीके की साउंड जो हमें सुनने को मिलती है हमें, डल, फ्लैट, टिम्पनी, रेजोनेंस। टिम्पनी साउंड क्या होती है? दैट प्रेजेंट ओवर एन एरिया विच कंटेन्स लॉट ऑफ एयर। टिम्पनी साउंड हमें वहां सुनने को मिलती है जहां पे बहुत सारी एयर फिल्ड, टिम्पनी को हम ड्रम लाइक साउंड भी कहते हैं, कि एयर फिल्ड एरिया में हमें सुनने को मिलती है। लाइक हमारे स्टमक में एयर फिल्ड होती है, फिर गैस होती है, तो उसमें जब हम परकस करेंगे नॉन डोमिनेंट हैंड की फिंगर को लेकर के और डोमिनेंट हैंड की मिडिल फिंगर को लेकर जब हम परकस करेंगे तो हमें वहां पे टिम्पैनी साउंड सुनाई देगी। देन आती है रेजोनेंस या हॉलो साउंड। रेजोनेंस या हॉलो साउंड ये भी होता है कि एयर फिलिंग इन लंग टिश्यू, कि नॉर्मली जो लंग्स में होती है वहां हमें रेजोनेंस साउंड सुनाई देगी। रेजोनेंस, और ठीक है। देन आता है इसमें एक और कंडीशन आ जाती है हाइपर रेजोनेंस की, मतलब जब कभी ऐसा होता है कि ओवर इन्फ्लेटेड लंग्स, की लंग्स कुछ ज्यादा ही इन्फ्लेट हुए हैं, ज्यादा ही मतलब एक्सपेंड हो रखे हैं, तो उस टाइम पे हमें जो है हाइपर रेजोनेंस साउंड सुनाई देती है। नॉर्मली लंग्स में अगर बोलेंगे कौन सी साउंड सुनाई देगी तो रेजोनेंस होती है, रेजोनेंस और हॉलो साउंड सुनाई देती है परकशन करने पे। देन अगर ओवर इन्फ्लेटेड लंग्स है तो वहां पे लाइक सीओपीडी वाली कंडीशन में तो वहां पे हाइपर रेजोनेंस साउंड सुनाई देगी। देन आते हैं परकशन, जो मैंने ऑलरेडी आपको बताया कि इट्स ऑफ 2 टाइप्स, डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट। इनडायरेक्ट परकशन वी स्ट्राइक डायरेक्टली ऑन द बॉडी पार्ट यूजिंग फिंगर, कि हम डायरेक्टली जो है पेशेंट की स्किन में अपनी, मतलब हम इसमें दोनों हैंड का यूज नहीं करते, एक हैंड का यूज करते हैं और उसको डायरेक्टली जो है उस फिंगर से हम मेनली जनरली मिडल फिंगर से हम स्ट्राइक करते हैं उसकी बॉडी में। और ये मेनली इन्फेंट चेस्ट में या फिर एडल्ट के साइनसिस में यूज करते हैं हम डायरेक्ट परकशन वाला मेथड। और इनडायरेक्ट वेरी फ्रॉम एरिया टू एरिया, इसमें होता है कि हमें मतलब दोनों हैंड का यूज करना है। एक को पहले हम स्किन के ऊपर अपना नॉन डोमिनेंट हैंड रखेंगे, फिर जो डोमिनेंट हैंड है उसकी मिडिल फिंगर से हम नॉन डोमिनेंट हैंड की मिडिल फिंगर पे स्ट्राइक करेंगे। और देन हमें जो मैंने साउंड्स ऑलरेडी आपको बताया कि डल, फ्लैट, टिम्पनी या रेजोनेंस हमें सुनाई देगी। तो ये तो मैंने आपको जनरली ये बताया, डल जो अभी तक बताया कि डल साउंड, फ्लैट साउंड, की डल साउंड फ्लूइड फिल्ड एरिया में आती है। लेकिन कभी कभी ऐसा होता है ना कि जैसे लंग्स में जनरली क्या कौन सी साउंड आती है, रेजोनेंस। लेकिन अगर लंग्स में फ्लूइड भर गया है तो वहां पे रेजोनेंस साउंड आपको सुनाई नहीं देगी। उसके बाद आते हैं एक लास्ट पॉइंट जो परकशन में रह रहा है कि किसी भी एक पर्टिकुलर एरिया में हमें 2 to 3 टाइम परकस करना है। कि मतलब अगर हम किसी को एग्जामिन कर रहे हैं कि जैसे हम एब्डोमेन में एग्जामिन कर रहे हैं तो एक पर्टिकुलर एरिया में हमने 3 बार टैप किया, फिर सुना, फिर थोड़े से उससे आगे पीछे ऊपर नीचे किसी और डायरेक्शन में गए, फिर वहां पे सुनने की कोशिश करी 2 to 3 टाइम ऐसे टैप करके। देन अब पढ़ लिया हमने, इंस्पेक्शन हो गया, पाल्पेशन हो गया, परकशन हो गया। अब आता है अस्कल्टेशन। अस्कल्टेशन यूजुअली डन विद स्टेथोस्कोप, कि हम अस्कल्टेशन में स्टेथोस्कोप का यूज करते हैं। लिसनिंग ऑफ साउंड प्रोड्यूस इनसाइड द बॉडी, कि हम इसमें जो भी हमारे बॉडीज के अंदर साउंड लाइक ब्रेथ साउंड होती है, हार्ट साउंड होती है, वेस्कुलर बाउल साउंड जो हमारे एब्डोमेन में हमें सुनने को मिलेगी, वो सब हम अस्कल्टेशन मेथड से विद द हेल्प ऑफ स्टेथोस्कोप हम सुनते हैं। Used to detect the presence of normal and abnormal sound and assess for loudness, pitch, quality, frequency, duration, कि हमें कोई भी नॉर्मल या एबनॉर्मल साउंड, ये अस्कल्टेशन का ये मेथड सिर्फ नॉर्मल फाइंडिंग्स के लिए नहीं है, एबनॉर्मल फाइंडिंग्स के लिए भी यूज होते हैं। जितने भी मैंने इंस्पेक्शन, पाल्पेशन, परकशन और अस्कल्टेशन बताए, तो नॉर्मल फाइंडिंग्स भी चेक करते हैं, इससे एबनॉर्मल फाइंडिंग्स भी चेक करते हैं। एंड एसेस फॉर लाउडनेस, की मतलब हमें जैसे अगर ब्रेथ साउंड, हार्ट साउंड या फिर बाउल साउंड सुनाई दे रही है तो कितनी लाउडनेस, कितनी पिच, कितनी क्लियर सुनाई दे रही है, कितने टाइम के लिए सुनाई दे रही है, कि हम मतलब 1 मिनट का अगर हम
1 मिनट के हिसाब से अगर हम देख रहे हैं कि हाँ 1 मिनट में कितनी ब्रेथ साउंड्स आ रही है, 1 मिनट में कितनी हार्ट साउंड सुनाई दे रही है, कितने बीट्स सुनाई दे रहे हैं हमें, हार्ट बीट्स वो। देन इसमें अस्कल्टेशन मेथड में हमें ये चीज़ ध्यान रखनी है कि जैसे इसमें बेल और डायफ्राम होता है। सो बेल से हम हमेशा बेस्ट फॉर हेयरिंग लो पिच साउंड, कि हमें हमेशा लो पिच साउंड सुननी है तो हमें बेल का यूज करना चाहिए। एबनॉर्मल और किसी भी तरीके की एबनॉर्मल वेस्कुलर साउंड लाइक ब्रूट साउंड, इसे आप ऐसे सर्च करके ऐसे मतलब इनकी वीडियोस वगैरह भी देख सकते हैं कि ब्रूट साउंड कैसी सुनाई देती है। देन एबनॉर्मल हार्ट साउंड्स, मरमर। सो ये सब हम जो भी लो पिच साउंड है वो बेल से हम सुनते हैं। और देन आता है डायफ्राम। डायफ्राम से हम हाई पिच्ड साउंड सुनते हैं, लाइक ब्रेथ साउंड हो गई, बाउल साउंड, नॉर्मल हार्ट बीट या फिर हार्ट साउंड जो भी है, जो भी मतलब 1 मिनट के हिसाब से। अगर 1 मिनट में ही हम चेक करते हैं, हम जनरली हम 1 मिनट ही लेते हैं कि 1 मिनट में एक एवरेज होता है ना कि मतलब जैसे हार्ट जो भी हार्ट बीट होती है वो 60 to 100 आनी चाहिए पर मिनट के हिसाब से, ये एक नॉर्मल रेंज है। जैसे ब्रेथ साउंड्स की होती है 12 to 20 नॉर्मल रेंज, इसके बीच पर मिनट में अगर पेशेंट में 12 to 20 ब्रेथ साउंड्स आ रही है तो मीन्स वो अंडर नॉर्मल क्राइटेरिया में है। लेकिन अगर इससे नीचे है या ऊपर है आता है इट रिक्वायर्स कंसंट्रेशन एंड प्रैक्टिस, में बहुत सारी कंसंट्रेशन एंड प्रैक्टिस की जरूरत है। सो दिस इज फॉर टुडे। So thank you. This is for today.